हेलो चिल्ड्रन, वेलकम बैक टू मैथ्स क्लासेस। लेट अस स्टार्ट टुडेज वीडियो। क्लास 4, सब्जेक्ट मैथमेटिक्स, चैप्टर 3, बेसिक ज्योमेट्रिकल कॉन्सेप्ट्स, एंड दिस इज आवर समरी लेक्चर नंबर 1। चिल्ड्रन, वी हैव डन आवर चैप्टर नंबर 3, एंड इन दिस वीडियो आई विल समराइज द चैप्टर नंबर 3 एंड ऑल द टॉपिक्स दैट वी हैव डन प्रीवियसली। आई विल रिकॉल देम ऑल, सो वी विल रिकॉल देम ऑल, एंड लेट अस see what are today's subtopics. In this video, our subtopics are as follows: 3D shapes, geometry, angle, circle, symmetry and pattern. This topic we will revise again because once we have done it. So let us start with 3D shapes. Okay children, so let us take some examples of 3D shapes. Our first topic is 3D shapes. So initially I will discuss about it and some examples I will give to you. First of all, here we are having cube. Cube is the solid shape of square. As a square, all the sides are equal, but this is cube, there are faces. So all the faces are equal in cube. Okay. And let us see some properties which are we are having. First of all, faces. 6 faces, 12 edges and 8 corners. This I have explained to you very well in the online live classes. और मैंने आपको live objects के through भी दिखाया है, तो इसमें आपको कोई problem नहीं होगी समझने में. Okay, 6 faces it is having and all the faces are equal to each other. Next property we are having here, next shape is having cuboid. cuboid, cuboid. 6 faces, 12 edges, 8 corners. The property of cube and cuboid are similar, but the basic difference in cuboid, front lines or you can say the length are equal to each other of opposite sides. Opposite sides ki length equal hoti hai. This line is opposite to this one, this is opposite to this one. So property is same, 6 faces, 12 edges and 8 corners. Next shape is cylinder. This is cylinder, as you are having cylinder in your home and you are having any kind of round shape, that sphere shape that is extended into the length, that becomes sphere. सॉरी दैट बिकेम सिलेंडर. और सिलेंडर की शेप के आपके घर में सिलेंडर ही होता है बेसिकली, और अगर आप लोग तो कोई बॉटल हो सकती है, दैट इज ऑल्सो सिलेंड्रिकल शेप. सो लेट अस सी द प्रॉपर्टी. 3 फेसेस, 1 कर्व प्लस 2 सर्कुलर एंड 2 एजेस, 0 कॉर्नर. या हियर 3 फेसेस हाउ, दिस इज अ कर्व्ड फेस, जो इसका जो बेसिक जो आपको बिल्कुल सामने दिखता है वो कर्व्ड फेस होता है, एंड 2 सर्कुलर, अपसाइड वाला और डाउन साइड वाला, ये सर्कुलर होते हैं. ओके, और जहां पर टू फेसेस मैच करते हैं वो एज होता है. सो दिस इज एज एंड दिस इज ऑल्सो एज. सो यू कैन से देयर आर टोटल 3 फेसेस, 2 एजेस एंड 0 कॉर्नर. गॉट इट चिल्ड्रन? ओके, नेक्स्ट वी आर हैविंग हियर सम अदर 3D शेप्स. दीज आर, फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर हैविंग हियर स्क्वेयर. स्क्वेयर इज द सॉलिड शेप ऑफ सर्कल. सर्कल के जैसे होते हैं, बट जब उसका सॉलिड ऑब्जेक्ट आप देखोगे दैट वुड बी sphere. So sphere is the solid shape of circle. What are the sphere's property? Let us see. There is one curved surface only. There is no edge, no vertex. Sphere में कोई edge, कोई vertex नहीं होता है. Okay children, only एक curved surface होता है जिसको आप उसका face बोल सकते हो. So you can say only one face and that is curved only. Okay. Next we are having, here we have cone shape. As I described to you, cone is looks like an empty ice cream cone. बिल्कुल similar shape होती है. Let us see the property. There are two faces, one edge and one corner. One face is this, जो आपका round face होता है, this is circular face. Okay, so two faces and जहाँ पर दोनों faces meet होते हैं, that is edge. So there is one edge only and this is one corner. Got it children? So these are the property of cone. So it's all about the solid shapes, or you can say 3D shapes. Now let us do geometry.
In geometry, there are some properties. Let us see. First one is point. As you are able to see on your screen, there is a black dot. This dot is known as point. And let us see the properties of point. Point. A point has no length, breadth or height. Point में कोई भी length नहीं होती, कोई height नहीं होती, कोई breadth नहीं होती. इसमें कुछ भी नहीं होता, सिर्फ एक dot के जैसा होता है. तो इसमें कोई भी length, height और breadth नहीं होती है. और you can name it as by any of the capital letter, any alphabet. Suppose A, B, P, Q, R, L, M, N, any of. Okay. Such as I have named it as T. Next we are having line. A line has length only. It has no breadth or thickness. This is a line. Line में सिर्फ क्या होती है? Length होती है. Length means लंबाई. इसमें कोई thickness या कोई मोटाई या कोई breadth, कोई चौड़ाई नहीं होती है. ओके चिल्ड्रन, आप इसमें ये नहीं नाप सकते कि कितनी मोटी है. ओनली लेंथ यू कैन सी कि कितनी लंबी है. एंड द मेन फीचर ऑफ द लाइन इज यू कैन एक्सटेंड लाइन इन बोथ द डायरेक्शंस. आप लाइन को दोनों ही डायरेक्शन में एज यू वांट आप इसको इंक्रीज कर सकते हो, इन दिस डायरेक्शन एज वेल एज इन दिस डायरेक्शन ऑल्सो. सो दिस इज द मेन प्रॉपर्टी ऑफ लाइन. एंड यू कैन नेम इट एज आई हैव डन हियर एल एम. यू कैन नेम इट्स एज अकॉर्डिंग टू योर चॉइस. ओके नेक्स्ट वी हैव रे. अ रे इज डिनोटेड बाय एन एंड पॉइंट एंड एन एरो हेड. व्हाट इज मीन लेट मी एक्सप्लेन. या रे इज डिनोटेड बाय एन एंड पॉइंट. रे में एक एंड पॉइंट से डिनोट करते हो और एक एरो हेड होता है. मीन्स एक एरो जो अप साइड्स में ग्रो करता है, जो अप साइड्स में मूव करता है. मीन्स उसमें एक एंड पॉइंट होता है और एक एरो होता है जो सिर्फ वन साइड से ही इंक्रीज होता है. सो दिस इज रो, दैट इज नोन एज रे. लेट मी शो यू हाउ रे लुक्स लाइक. या लाइक दिस, वन एंड पॉइंट होता है जहां पर आप उस एंड पॉइंट की साइड से आप उसको इंक्रीज नहीं कर सकते, और वन साइड में एरो होता है जिसे आप कितना भी एक्सटेंड कर सकते हो. एंड यू कैन नेम इट एज एनी ऑफ द कैपिटल लेटर. आई हैव टेकन हियर टी क्यू. सो इट इज रिटन एज रे टी क्यू. Next is a line. Line segment. Line segment is a part of line. It has two end points. और इसमें two end points होते हैं. Line का ही एक part होती है. But the key feature is you can extend line segment. You can't extend line segment according to your choice. आप line segment को extend नहीं कर सकते. वो उतना ही होता है जितना कि वो given होता है. Okay, तो आप इसको extend नहीं कर सकते. इसकी प्रॉपर लेंथ होती है. दैट लेंथ यू कांट चेंज बाय योरसेल्फ. एंड नेमिंग कैन बी डन एज वी डब्ल्यू. सो दिस इज लाइन वी डब्ल्यू, लाइन सेगमेंट वी डब्ल्यू. नेक्स्ट लेट अस मूव टू एंगल. अ फिगर फॉर्मड बाय टू रेज मीटिंग एट अ कॉमन एंड पॉइंट नोन एज एंगल. एन एंगल इज रिप्रेजेंटेड बाय द सिंबल. ये दिस इज द सिंबल ऑफ एंगल. ऐसे एल, ऐसे स्लांट एल के जैसा इसका सिंबल होता है. अ फिगर फॉर्म्ड बाय टू रेज. टू रेज से जो फिगर बनता है, बट द मेन पॉइंट इज मीटिंग एट अ कॉमन एंड पॉइंट, जो कॉमन एंड पॉइंट पर मिलता है. ओके ऐसे टू रेज तो आप कहीं पर भी बना सकते हो, बट बेसिक थिंग कि वो एक ही पॉइंट पर मिलना चाहिए. इट मीन्स कि एक पॉइंट से जहां पर टू रेज निकलेंगी, दिस इज नोन एज एन एंगल. एन एंगल इज रिप्रेजेंटेड बाय द सिंबल. दिस इज द सिंबल ऑफ एंगल. एंड वी कैन फ्रॉम फेम एंगल लाइक दिस. आप ऐसे एंगल को बना भी सकते हो. नेमिंग कैन बी डन ओ क्यू पी. दिस फ्लैट लाइन वी हैव टेकन ओ क्यू एंड दिस वर्टिकल लाइन वी हैव टेकन ओ पी. सो दिस इज कंप्लीटली रेड एस पी ओ क्यू. दिस इज एंगल पी और क्यू, पी ओ क्यू, और यू कैन से एंगल ओ, बिकॉज दिस मिड पॉइंट would be red in mid. ये बीच में पड़ा जाएगा. So P O Q or you can say angle O. Okay children, now let us do types of angle. Acute angle first. An angle whose measure is between 0 degree and 90 degree is called an acute angle.
Let me show you. Here is an angle, and this angle POQ, its measurement is less than 90 degree, but exceeded to 0 degree. 0 degree से बड़ा है और 90 degree से small है. Approximately here, this line is not straight, you know, but this is a rough idea. कि approximately here 90 degree angle stands, और ये 90 से small है, so this is an एक्यूट एंगल. जिसकी मेजरमेंट जीरो से तो बड़ी होगी बट 90 से स्मॉल होगी. सो हेयर यू कैन से POQ इज एन एक्यूट एंगल. नेक्स्ट इज राइट एंगल. एन एंगल हुज मेजर इज एग्जैक्टली 90 degree इज कॉल्ड अ राइट एंगल. ऐसा एंगल जिसकी मेजरमेंट बिल्कुल 90 degree होते, एग्जैक्ट 90 degree, वो एंगल कौन सा होता है? राइट एंगल होता है. ना 90 से कम और ना ही 90 से एक्सीड. So that angle is known as right angle. It looks like this. एकदम straight जो होता है बिल्कुल. This is called as 90 degree or right angle. So you can say LMN is a right angle or LMN is equal to 90 degree. Next is obtuse angle. An angle whose measure is greater than 90 degree but less than 180 degree is called an obtuse angle. जिसके measurement 90 degree से तो बड़ी होगी but 180 degree से small होगी, वो कौन सा angle होता है? Obtuse angle. Okay children, वो 90 से exceed but जो हमारा straight angle होता है उससे कम, वो होते obtuse angle. Such as 110, 130, 150 and so on. This is an obtuse angle. We can say TOP is an obtuse angle. If I give you a rough idea, so 90 degree angle will be here. Okay, 90 degree ka angle approximately yahan par hoga. So this is exceeded to 90 degree but less than 180, or 180 degree ka angle jo ki hamara straight angle hota hai wo kahan hota hai? अप्रोक्सीमेटली यहाँ होता है. तो ये उससे तो कम है बट 90 डिग्री से ज्यादा है. तो दिस इज एन ऑप्टिस एंगल एंड यू कैन से टीओपी एंगल. टीओपी इज ऑप्टिस एंगल. नेक्स्ट इज स्ट्रेट एंगल. एन एंगल हुज मेजर इज एग्जैक्टली 180 डिग्री इज कॉल्ड अ स्ट्रेट एंगल. ऐसा एंगल जिसकी मेजरमेंट बिल्कुल 180 डिग्री होगी, ना उससे कम ना उससे ज्यादा, दैट इज नोन एज स्ट्रेट एंगल. Let us see. Now, this is a straight angle. You can say angle MNO is a straight angle. Okay, children. अब MNO को क्या बोल सकते हैं? Straight angle. क्योंकि इसकी measurement exactly 180 degree है, ना उससे कम है ना उससे ज्यादा है. So this is a straight. This is a straight angle. So these are all about the types of angle. Next is circle. Circle is a simple closed figure. Every point on circle is at an equal distance from a fixed point, which is known as center of circle. Okay, circle is a simple closed figure. Circle एक simple closed figure होता है. Every point is at an equal distance. और हर एक point जो circle की boundary पे जो भी point होता है उसके बाउंड्री पर जितने भी पॉइंट्स होते हैं वो सारे सेंटर से इक्वल डिस्टेंस पर होते हैं. अंदर एक पॉइंट होता है जिसको हम सेंटर कहते हैं, तो सारे पॉइंट्स सेंटर से इक्वल डिस्टेंस पर होते हैं. या दिस इज द पिक्चर ऑफ सर्कल. इट इज द सर्कल शेप एंड दिस इज सेंटर. ये हमारा सेंटर होता है. सेंटर से जो बाउंड्री पर जितने भी पॉइंट्स होते हैं ना उनकी डिस्टेंस सेम होती है. ये नहीं कि इसकी ज्यादा होगी और यहाँ वाले पॉइंट की कम होगी. नो. सो बेसिकली दिस इज सर्कल एंड दिस इज सेंटर ऑफ अ सर्कल. चिल्ड्रन, नाउ इन दिस पिक्चर देयर आर टू मोर टर्म्स, दैट इज रेडियस. फर्स्ट वन इज रेडियस. रेडियस इज अ लाइन फ्रॉम द सेंटर टू द आउटसाइड ऑफ अ सर्कल और स्फीयर. जो सर्कल पर एंड द सेकेंड इज डायमीटर. डायमीटर इज अ लाइन सेगमेंट दैट पासिस थ्रू
center of a circle with both its end points lying on the circle. Okay, I will explain you one by one. First of all, let us see radius. Radius kya hoti hai? Radius is a line from the center to the outside of a circle. रेडियस कहते सेंटर से और आउटसाइड पर जो पॉइंट होता है उससे उनके बीच की लाइन सेगमेंट होती है. ओके okay? या बोल सकते हैं लाइन होते हैं, लाइन सेगमेंट ही होगा क्योंकि दोनों के बीच की जो डिस्टेंस है, इसकी जो लेंथ है वो मेजरेबल है. बट जो ये लाइन है अपने आप ही लाइन सेगमेंट हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर भी एंड पॉइंट होता है और यहाँ पर भी एक इनिशियल पॉइंट होता है. ओके, सो दिस लेंथ इज नोन एज रेडियस. नेक्स्ट वन इज डायमीटर. डायमीटर इज अ लाइन सेगमेंट दैट पासिस अ मिनट या डायमीटर इज अ लाइन सेगमेंट दैट पासिस थ्रू द सेंटर ऑफ द सर्कल विथ बोथ इट्स एंड पॉइंट लाइन ऑन सर्कल. मीन्स एक ऐसी लाइन जो एक ऐसा लाइन सेगमेंट जो क्या होता है सर्कल के एंड सर्कल के सेंटर से होकर पास होता है ना, और दोनों एंड पॉइंट पर मीट करता है. बट विद द बेसिक टर्म द बेसिक कंडीशन मस्ट बी इट मस्ट पासिस थ्रू द सेंटर. वो सेंटर से ही पास होना चाहिए. अगर इधर से या सेंटर के कहीं और से निकलेगा दैट इज कॉल्ड, बट इफ इट पासिस थ्रू द सेंटर इट इज नोन एज डायमीटर. ओके चिल्ड्रन, सो दिस इज डायमीटर एंड द डायमीटर इज डबल टू रेडियस. ये रेडियस है, अगर एक रेडियस यहां पर भी होगी तो वो डायमीटर फिर से बन जाएगा. ओके okay. एंड प्लूरल ऑफ द रेडियस आर नोन एज रेडी. अगर एक से ज्यादा रेडियस होगी तो आप बोलोगे रेडी. ओके चिल्ड्रन, नेक्स्ट वी आर हैविंग हियर सिमेट्री. सिमेट्री द स्टेट ऑफ हैविंग टू हाफ्स दैट मैच विद ईच अदर एग्जैक्टली इन साइज शेप नोन एज सिमेट्री. एक ऐसी कंडीशन, एक ऐसी स्टेट जिसमें टू हाफ्स एक दूसरे के साथ बिल्कुल एग्जैक्टली साइज और शेप में एक दूसरे के साथ बिल्कुल एग्जैक्टली मैच करते हैं, एक दूसरे के आइडेंटिकल हो, दीज आर नोन एज सिमेट्री. हियर आर सम एग्जांपल्स ऑफ सिमेट्री. इन दिस ओवल दिस इज द लाइन ऑफ सिमेट्री, दिस इज द वर्टिकल लाइन, एज वेल एज यू कैन ड्रॉ अ हॉरिजॉन्टल लाइन. दिस इज ऑल्सो अ लाइन ऑफ सिमेट्री एंड दिस इज vertical. Vertical is given to you, this is horizontal line. Okay children, so this is symmetrical line. As well as in the next picture this is a pentagon, 5 figures 1 2 3 4 5, this is pentagon and this is the line of symmetry. You can divide it into only vertically, you can't divide it horizontally as well as slantly. So aap isko sirf vertically kar sakte. This is rectangle and this is the line of symmetry, vertical, horizontal you can also draw. Yeah, you can do like this. This is the line of symmetry and it is horizontal line. Okay, vertical is given to you. I know this line is not so much proper, but I'm just giving you a rough idea how you can draw. This is triangle. In this one, this is the vertical line and you can't draw a line of symmetry horizontally and slantly. Next figure is given here. This is the vertical line of symmetry, horizontal and slant we can't draw. This is again, here we are having here we are having rectangle figure and the vertical line is given. Here I am drawing a line of symmetry. It is not looking, I know this is not so much proper. You can draw like this, but just a rough idea to you. आप स्केल से ड्रॉ करोगे, मैं जस्ट आपको रफ आइडिया दे रही हूँ कि आप हॉरिजॉन्टल भी ड्रॉ कर सकते हो. ओके चिल्ड्रन, सो दिस इज ऑल अबाउट सिमेट्री. गॉट इट? नेक्स्ट इज पैटर्न. द रेगुलर एंड रिपीटेड वे इन विच समथिंग हैपन्स और इज डन नोन एज पैटर्न. एक ऐसा वे जिसमें कोई चीज लगातार हो रही है या कोई रिपीटेड वे में हो रही है दैट इज नोन एज
पैटर्न, अगर कोई भी चीज, कोई भी शेप, कोई भी नंबर, कोई भी ऑब्जेक्ट अगर रिपीटेड वे में आप उसको प्लेस करते हो, दैट इज नोन एज पैटर्न. इट कुड बी ऑफ नंबर, शेप्स, अल्फाबेट्स, थिंग्स, एनीवन. ओके, हियर इज सर्कल एंड देन ट्राइंगल देन स्क्वायर. सर्कल, ट्राइंगल, देन नेक्स्ट शुड बी, नेक्स्ट टू शेप वी हैव टू फाइंड आउट. सो चिल्ड्रन, हियर इज सर्कल, देन ट्राइंगल, देन स्क्वायर. सर्कल, ट्राइंगल, नेक्स्ट शुड बी स्क्वायर एंड देन नेक्स्ट शुड बी सर्कल. सो दिस इज अरेंजमेंट ऑफ शेप्स इन अ रिपीटेड वे. सो दिस इज नोन एज पैटर्न. ओके चिल्ड्रन, सो ये पैटर्न होता है और आप पैटर्न के आपको रिलेशन को फाइंड आउट करना होता है. सो यू कैन डू पैटर्न वेरी इजिली. सो इट्स ऑल अबाउट चैप्टर 4-3. आई होप यू हैव अंडरस्टूड इट. स्टिल इफ यू हैव एनी कन्फ्यूजन यू कैन आस्क मी इन द ऑनलाइन क्लासेस. नाउ लेट अस टेक योर होमवर्क एंड योर होमवर्क इज डू असाइनमेंट नंबर 1. यू हैव टू डू असाइनमेंट नंबर 1 दैट इज प्रोवाइडेड टू यू एंड लेटर ऑन यू हैव टू सबमिट इट सॉल्यूशन ऑन माई ईमेल आईडी. Okay children, now let us discuss the homework solution of previous lecture. In previous lecture, worksheet was given. Let us fill it. A ray has dash end points. How many end points does a ray has? Ray mein kitne end points hote hain? One end point. Suppose this is a ray and there is only one end point. So here we will write one. A dash has a definite length. Kiske definite length hoti hai? Line segment. I am writing it here. लाइन सेगमेंट की एक डेफिनेट लेंथ होती है, उसको आप मेजर कर सकते हो. ओके, इफ वी जॉइन एनी टू पॉइंट्स ऑफ अ सर्कल नॉट पासिंग थ्रू द सेंटर वी गेट अ, सपोज दिस इज अ सर्कल एंड वी, इट इज नॉट प्रॉपर आई नो, इफ यू पास अ लाइन विदाउट क्रॉसिंग फ्रॉम द सेंटर, ये सेंटर है, सेंटर से पास होकर नहीं जाते बट दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करती है जो सर्कल पर होते हैं, तो उसे क्या कहते हैं हम, कॉर्ड. मैंने आपको ऑनलाइन क्लासेस में भी इंट्रोड्यूस किया था ना, दैट इज नोन एज कॉर्ड. इफ द डायमीटर ऑफ अ सर्कल इज 6 सेंटीमीटर इट्स रेडियस विल बी, रेडियस इज इक्वल टू हाफ ऑफ डायमीटर, डायमीटर इज 6 सेंटीमीटर सो रेडियस विल बी हाफ ऑफ डायमीटर, मीन्स 6 का हाफ होता है 3, दैट इज 3 सेंटीमीटर. नेक्स्ट वन इज काउंट एंड काउंट द नंबर ऑफ लाइन सेगमेंट्स इन ईच ऑफ द फिगर गिवन बिलो. इन सब में आपको लाइन सेगमेंट काउंट करना है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, टोटल 6 लाइन सेगमेंट्स. इसमें 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 लाइन सेगमेंट्स. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 लाइन सेगमेंट्स. एंड इन दिस फिगर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. नेक्स्ट इज लुक एट द फिगर एंड आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस. नेम द सेंटर ऑफ द सर्कल. इस वाली फिगर में सेंटर क्या है, ओ. काउंट एंड नेम द डायमीटर. डायमीटर कौन से इसमें जो सेंटर से पास हो रहे हैं, वो डायमीटर ई बी, एफ सी, दीज आर डायमीटर. ड्रो द लाइन्स ऑफ सिमेट्री इन द फॉलोइंग फिगर्स. लाइन ऑफ सिमेट्री आपको ड्रॉ करनी है. This is line of symmetry. It is line of symmetry. It is line of symmetry. This is line of symmetry. In this figure, this is the line of symmetry. In this figure, this is the line of symmetry. It is the line of symmetry. In this figure, it is the line of symmetry. What will be the next? Next क्या होगा? Hexagon, pentagon, hexagon, pentagon, then hexagon. 2, 4, 6, 8, 10.
Okay, children, so here I'm done. I hope you have understood it completely. Still, if you have any confusion, you can ask me in the online classes. Let's meet in the next video. Till then, bye-bye. Take care.